आपके बच्चे को डॉग बाइट है तो आपको इमीडिएटली क्या करना है? नंबर 1, आप उस अफेक्टेड एरिया को मिनिमम 15 मिनट्स के लिए रनिंग वाटर में साबुन से अच्छे से धोइए। देन आप उस पर एंटीसेप्टिक ऑइंटमेंट लाइक बीटाडीन को अप्लाई कीजिए। विजिट योर डॉक्टर एंड गेट इट असेस्ड। अगर उसमें कोई स्क्रैच है या कोई ब्लीडिंग है देन गेट द रेबीज वैक्सीन डन। अगर बाइट काफ़ी गहरा है या फिर एनिमल काफ़ी वाइल्ड था then in that case it is a category 3 bite। उसमें ask your doctor for monoclonal antibodies rabies injection। इससे रेबीज होने की चांसेस काफ़ी कम हो जाती हैं। और लास्ट 5 years में कोई डीपीटी या टेटनस का इंजेक्शन नहीं लगा है, गेट द टेटनस इंजेक्शन एज वेल। शेयर इट विद ऑल द पेरेंट्स एज इट मे सेव सम बेबीज लाइफ।